अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू कतर काइट क्लब। उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। ग्राउंड की तरफ आ गए हैं आज। वकार भाई ने पतंग उड़ाई थी, थोड़ी करनी चाहिए तो उतार रहे हैं। आवाज़ बड़ी तेज़ है, ये देखें। ये जासिम भाई का पतंग तकरीबन नॉर्थ की हवा है। 19 19 की हवा है। तो चलो देखते हैं, ये देखें। चलो जी, पहला पेच आ गया। ये देखें, लाल पतंग जो है रेड सूट ये कट गई। ये इसने काटी है। चलो गाइस, पहला पतंग मिल गया, ये रहा। चलो गाइस, ये भी मिल गया। ये तकरीबन सेकंड पेशा हुआ था। तो ये देखिए गाइस, ये एक और कटी है, ये देखे, बहुत ऊपर है। चलो गाइस, ये पतंग भी मिल गया, ये देखे। ये देखिए गाइस, ये एक और कटा है। चलो गाइस, ये भी आ गया। एक बहुत आगे आ गया था, इसके पीछे में फिर गाड़ी में आया। ये देखिए गाइस, ये का पेशा बहुत लंबा हो गया था, तो मैंने वीडियो बंद कर दी थी। चलो नेक्स्ट पेशा इनका है। ये क्रॉस कर गए। ये पेशा भी बहुत ऊपर चला गया। ये कट गया है गाइस। ये देखिए गाइस, ये पतंग लिया मैंने। एक पतंग आगे गया था, तो हाँ भाई जी लेकर आए। हाँ भाई, पतंग का डिज़ाइन जी चेक कराओ। ये देखिए माशाल्लाह, वाह जी वाह। ये देखिए गाइस, ये एक और कटी है, ये गिरने वाली है, ये देखिए। ये देखिए गाइस, ये पतंग कट गई, इसने काटी है। जैसे वीडियो लगाने वाला तो क्रॉस भी कर गए और कट भी गई, ये देखिए। ये देखिए गाइस, स्कोप 5.5 इंच लग रहा है। चलो गाइस, इनका पेचा है अभी, ये देखे। ये क्रॉस कर गए, ये कट गई, ये देखे, बहुत ज़बरदस्त। ये गिरने वाली है, देखें। ये गिर गई। ये देखिए गाइस, ये पतंग टूट गई।
पेचे से पहले ही टूट गई है, देखे ये देखिए। चलो जी, ये मिल गया। चलो एक और पेचा आ रहा है, ये देखे, ये कट गई है, देखे। चलो हम नक जा रहे हैं पतंग लूटने, ये देखे, जरा उससे दूर देख लीजिए। थोड़ी सी ऊपर है, थोड़ी सी ऊपर है, आपके ऊपर है, बिल्कुल आपके ऊपर है। ए चली गई इससे। चलो अब इनका पेचा आ रहा है। पेचा ऊपर है तो मैंने जूम बहुत ज़्यादा किया है, इसलिए क्वालिटी थोड़ी सी ख़राब आ रही है। ये कट के ये देखे, ये देखिए, ये गोल गोल घूम रहे हैं, इसकी डोर शायद थोड़ी सी ऊपर होगी। चलो देखते हैं। चलो डोर देख लिए, ये देखो आ रहा है, ये पकड़ लिया, ये चेक करें। चलो जी एक और कटी है, देखे, इस पतंग ने काटी है, ये आ रहा है, ये देखिएगा, ये सारी लुटी है, आपको दिखा देता हूँ। चलो देखते हैं इसके पीछे डोर है या नहीं। ये रहा डोर, ये पकड़ लिया, ये देखिए, ये तो शिराज भाई का पतंग है गाइस, ये मनान भाई की बनाई हुई पतंग है। मनान भाई, आपकी पतंग देखो, आपकी बनाई हुई पतंग, आपकी बनाई हुई पतंग देखो, एक बार फिर देख लो। ये कट गए देखो ऊपर वाली, ये देखिए गाइस, एक और आ रहा है, कट गया। चलो देखते हैं इसके पीछे डोर है या नहीं। ये रख दे, ये पकड़ लिया, ये देखिए गाइस। चलो पैसे ख़त्म हो गए, तो आज 15 पतंगे टोटल लूटी है। मैंने कोशिश की कि पेचों के वीडियो बन जाए, लेकिन ख़ास इतनी कुछ नहीं बने। आज सिर्फ लूटिंग की अच्छी वीडियो बनी। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।